किसान था जो रोज सुबह सुबह अपने कंधे पर एक डंडा रखता और उस डंडे पर 2 घड़े लटका लेता। तालाब से पानी भरकर अपने घर तक लाता। यही उसका रोज का काम था। अब बात ये थी कि वो दोनों घड़े काफी पुराने हो चुके थे और उनमें से एक घड़ा फूट गया था। जब किसान पानी भरता तो उस फूटे घड़े में से पानी रिसने लगता। किसान जब घर पहुंचता तो 2 घड़े पानी की जगह सिर्फ 1.5 घड़ा पानी ही पहुंच पाता। जो घड़ा सही था उसे इस बात पर बहुत घमंड था। वो अक्सर उस फूटे घड़े को चढ़ाता रहता। देखो, मैं तो किसान का पूरा काम करता हूँ, उसकी मेहनत जाया नहीं जाने देता, और एक तुम हो जो किसी काम की नहीं रहे। किसान को जब सच का पता चल जाएगा तो तुम्हें फेंक देगा और नया घड़ा ले आएगा। ये बातें सुनकर फूटा घड़ा बहुत दुखी रहने लगा। उसे लगता बेचारा किसान इतनी मेहनत करता है, लेकिन मेरी वजह से उसका आधा पानी रास्ते में ही बर्बाद हो जाता है। आखिर मैं किस काम का हूँ। एक दिन उसे रहा नहीं गया। उसने किसान से कह ही दिया, मालिक आप रोज इतनी मेहनत करते हैं, पर मेरी वजह से आपका आधा पानी रास्ते में ही गिर जाता है। अब वक्त आ गया है कि आप मुझे छोड़ दीजिए, किसी नए घड़े को ले आइए। हाँ, बुरा तो लगेगा, पर सच यही है कि अब मैं किसी काम का नहीं रहा। किसान मुस्कुराया और बोला, अरे पागल, तू इतना दुखी क्यों होता है? मन छोटा मत कर। कल सुबह जब हम फिर से तालाब से पानी भरकर लौटेंगे तो रास्ते में एक चीज देखना, फिर बात करेंगे। अगली सुबह किसान फिर वही काम करने चल पड़ा। डंडे पर 2 घड़े लटकाए, तालाब गया, पानी भरा और वापस चल पड़ा। लौटते वक्त फूटे घड़े ने देखा कि रास्ते के किनारे खूबसूरत रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। फूल देखकर उसका दिल खुश हो गया। थोड़ी देर के लिए उसकी उदासी दूर हो गई। घर पहुंचकर किसान ने घड़े से पूछा, कैसे लगे फूल? अच्छा लगा ना? फूटा घड़ा बोला, हाँ मालिक, आज रास्ता तो बहुत सुंदर लग रहा था, पर फिर से उदास हूँ क्योंकि आज भी आप पूरा पानी लेकर चले थे, पर घर सिर्फ 1.5 घड़ा पानी ही पहुंच पाया। आपकी मेहनत तो फिर आधी रह गई ना। किसान ने प्यार से कहा, तुम्हें पता है वो सारे फूल तुम्हारी ही वजह से खिले हैं। तुम्हारी तरफ ही क्यों खिले थे ये पता है? क्योंकि मुझे बहुत पहले से मालूम था कि तुम फूट चुके हो। इसीलिए मैंने क्या किया, बाजार से बीज लाया और पूरे रास्ते में जिस तरफ तुम लटकते हो वहाँ वो बीज बो दिए। जब भी तुमसे पानी टपकता वो बीज सिंच जाते और धीरे धीरे वहाँ इतने सुंदर